तो आज बात करेंगे हम जहरीली, पिशाचनी, डायन, चुड़ैल, जो भी कहो वो कम पड़ जाएगा उसके लिए। और वो है बिग बॉस में जिसका नाम है जिया शर्मा। क्या शर्मा? अरे सॉरी, मेरे एक्स के बारे में बोल दिया। तू चुप रे बाबा, तू चुप रे। जिया शंकर कहाँ पे शानी, वो तो बैल बुद्धि भैंस है। तो गाइस, चेहरे पे थोड़ी सी भी स्माइल आई होगी तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना।